दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि आप अपनी जो वीडियो में वो थप्पड़ मारने की आवाज़ कैसे लगा सकते हैं, वो भी काइनमास्टर से, वो भी बहुत सिंपल स्टेप से। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सिंपली आपको यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एमपीडी प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है। एमपीडी प्रोजेक्ट क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको वो अपनी फ़ाइल सेलेक्ट कर लेनी है जिसमें आप जो स्लैप साउंड इफेक्ट लगाना चाहते हैं, यानी आप जो थप्पड़ की आवाज़ लगाना चाहते हैं। दोस्तों मैंने ऑलरेडी वो फ़ाइल जो है मेरे फ़ोन में अवेलेबल है, तो सिंपली मैं उसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। और दोस्तों सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों मैं सिंपली इसको प्ले करके आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले ये मेरी ऑलरेडी एडिट है, तो मैं इसकी जो वॉल्यूम वो जो थोड़ी कम कर देता हूँ। मैं आपको सिंपल स्टेप बाय स्टेप लगा के बताऊँगा। तो दोस्तों जैसा कि आप अभी देख सकते हैं, तो देखिएगा दोस्तों जैसे कि ये ऐसे प्ले हो रही है, मैंने अभी ये लगाया हुआ है। तो दोस्तों मैं आपको सिंपल इसे दूसरा के एडिट करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों सिंपली मैं इसके जो वॉइस है वो क्लोज़ कर देता हूँ और इसमें नया जो वॉइस है वो डालता हूँ मैं। तो दोस्तों सिंपली हमें यहाँ पे उस वाले सेक्शन में जाना है जहाँ पे ये जो थप्पड़ ये लड़का मार रहा है। तो दोस्तों सिंपली हमें सॉरी ये वहीं पे हमें सेलेक्ट कर लेना है। तो और हमें यहाँ सिंपली यहाँ पे ऑडियो पे क्लिक करना है और उस स्लैप साउंड इफेक्ट को हमें जो है वो यहाँ पे पेस्ट कर देना है। दोस्तों सिंपली हम यहाँ पे इसको प्लस कर देते हैं। प्लस करने के बाद यहाँ पे सी पे क्लिक कर देते हैं। सी पे क्लिक कर दोस्तों हम यहाँ पे इसे यहाँ पे हटा देते हैं और हम इसे प्ले करके देख लेते हैं। थोड़ा गलत हो गया, अब इसको प्ले करके देखते हैं हम। अब देखते हैं इसको प्ले करके। सॉरी थोड़ा अगले हो गया। जी अब बिल्कुल सही है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं हमारी वीडियो में आवाज़ जो है थप्पड़ मारने की लग चुकी है। दोस्तों इसी प्रकार आप इसमें वीडियो में काफ़ी सारी इमेजेस हैं जो ऑडियोज हैं वो ऐड कर सकते हैं, वो भी काफ़ी सारे सिंपल ऐड से, सिंपल क्लिक से। दोस्तों काफ़ी अच्छा काइनमास्टर का फीचर्स है, इसमें आप सारी वॉइस एंड इमेजेस जो हैं वो वीडियोस यहाँ पे काफ़ी सारे फीचर्स अवेलेबल हैं जिससे आप बहुत अच्छी एडिटिंग कर सकते हैं। और दोस्तों इससे जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे एक जो है वो स्लैप साउंड लगा के आपको दिखा दिया है। तो देखिएगा दोस्तों देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। देखिएगा बिल्कुल सही टाइम पे लगा है बिल्कुल। ऐसे मैं नेक्स्ट टाइम आपको लगा के दिखा देता हूँ दूसरे ट्रिम में। एक दोस्तों मैं यहाँ पे जो ऐड कर देता हूँ स्लैप साउंड इफेक्ट। तो मैं सिंपली इस पर क्लिक जाता हूँ, इसे प्लस कर लेता हूँ और यहाँ पे सी पे क्लिक कर देता हूँ और देख लेते हैं हमारे यहाँ पे। अब हम देखते हैं हमारा कैसे प्ले होने में आता है ये। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा जो स्लैप साउंड है वो ऐड हो चुका है। दोस्तों इसी प्रकार का आप अपनी वीडियो में बहुत सारे जो है वो म्यूज़िक ऐड कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपकी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियो बनाता रहूँ। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।